हेलो बच्चों, ये देखो। आज तो सब खिलौने बाहर हैं। सब गाड़ियां बाहर कर दिया है बाबू। और हमें बोल कर गया है कि आप एक नए घर का कंस्ट्रक्शन कर देना, क्योंकि गाड़ियां सब उसमें आती नहीं हैं। हमें यही जगह बताकर गया है। तो मैं इन खिलौनों को यहाँ से हटाते हैं। देखो, एलिफेंट को हटा दिया। हर एक खिलौनों को हमने वहां से हटा दिया। अब यहाँ पर इस बैडमिंटन को भी हटा देते हैं। इसे तो पहचानते होगे ना। हाय, इसे भी हटा देता हूँ यहाँ पर। इस कैमल को भी हटा देता हूँ यहाँ पर रैबिट के पास में। अब यहाँ पर हम नए घर का कंस्ट्रक्शन करेंगे। जैसे यहाँ पर है वैसे यहाँ पर भी बनाएंगे। अब हम पिचकारी की मदद से इस मिट्टी को भिगो लेते हैं, ताकि यहाँ पर हमें मिट्टी लगाने में यह आसानी से पकड़ सके। जब इस पर हम पानी मारे रहेंगे तो हमारी मिट्टी इसको आसानी से पकड़ लेगी। और बाबू मेरा आएगा तो कहेगा, वाओ, पापा ने तो हमारे लिए एक नया घर बना दिए। वर्ल्ड विलेज में कंस्ट्रक्शन का काम हो गया। तो चलते हैं, अब हम फटाफट कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं। पिचकारी की मदद से पूरी जगह को भिगो दिया गया है, ताकि मिट्टी आसानी से पकड़ सके। लग रहा है कि बाबू मुझे कहीं बुला रहा है। हेलो बाबू। हाँ पापा। अरे, तुम मिट्टी लेके आ रहे हो क्या? हाँ। अरे वाह, आ जाओ। तुम स्कूल से कब आए? कल। कल आए? हाँ। अरे क्या बात कर रहे हो, आज स्कूल नहीं गए थे? नहीं। तो कहाँ थे? हमें बोल तो गए थे। नहीं गया था। हमें बोले थे कि तुम आप हमारे कंस्ट्रक्शन का काम करना। ओहो, इसके चप्पे भी तो नाच रहे हैं। वजन ज्यादा है क्या? मिट्टी भी आ गई हमारे पास। इस मिट्टी बाल खड़ी करेंगे। अब मिट्टी को हम नीचे रखते हैं और डंपर के बोलते हैं, गो बैक। वेरी गुड। अब हम इसको गूंथते हैं मिट्टी को बड़े प्यार से। और इस मिट्टी से हम कंस्ट्रक्शन का काम करेंगे। वर्ल्ड विलेज में एक नया घर बनाएंगे, जो कि मिट्टी का बना हुआ प्यारा सा घर रहेगा हमारा। देखो, ये मिट्टी कितनी प्यारी लग रही है ना। ये मिट्टी है। मिट्टी का घर भी हम बनाने वाले हैं, जो कि बहुत प्यारा रहेगा देखने में। यहाँ पर अब हम मिट्टी को प्यार से रखते हैं। ये देखो, मिट्टी रखने का काम हो रहा है। हम प्यार से इस पर मिट्टी को रखते और ऊंचा करते चले जाएंगे, जो कि हमारे घर बनने में काफी मददगार होगा। देखो, कितने आसानी तरीके से हम इस पर मिट्टी को रख रहे हैं। अब हम इस हथियार की मदद से इस मिट्टी को प्लेन करेंगे। इस तरह से इस मिट्टी में चिकनाहट आएगी, जो कि देखने में काफी सुंदर लगेगा। देखो, हमने इस मिट्टी को चिकना भी बना दिया। मिट्टी
एकदम चिकनी बन गई। ओहो, मेरा बाबू लग रहा लकड़ियों को लेकर के आ रहा है। अरे वाह बाबू, इस पे तो लकड़ियां लोड है ना? मैं सजा रहा हूँ। लकड़ियों को सजा रहे हो? चलो ठीक है, हम इन लकड़ियों से क्या करेंगे? घर को बनाएंगे ना। एक एक करके हम लकड़ियों को गूंथ रहे हैं। ये देखिए, हमारा घर बनने के लिए लकड़ियों का प्रयोग किया जा रहा है। इस प्रकार से हम लकड़ियों को इसमें गूंथ करके एकदम खड़ा करेंगे ताकि हमारा प्यारा सा लकड़ियों वाला घर बन करके तैयार हो जाए। इस लकड़ियां सजाने का काम हो गया है। अब हम इस पर मिट्टी लगाने का काम करते हैं। इस प्रकार से ऊपर की तरफ खींचते हुए लगाते चले जाएंगे ताकि हमारा बहुत बढ़िया सा प्यारा सा वर्ल्ड विलेज का नया घर बन करके तैयार हो जाए। ये देखिए, हमारा मिट्टी का प्यारा सा घर बन रहा है जो कि वर्ल्ड विलेज का नया सा प्यारा सा घर है। ये देखिए, इधर मिट्टी लगाने का काम हमने अच्छी तरह से कर दिया है। ये देखिए, अब हम इधर भी बड़े प्यार से मिट्टी को लगाने का काम कर रहे हैं जो कि हमारा नया घर बनने में काफी अच्छा लगेगा, दिखने में भी अच्छा लगेगा। बच्चों, हम लकड़ियों से पहले खड़ा किया दीवार, फिर उन लकड़ियों पर मिट्टी का लेप लगा दिए जिससे कि हमारी लकड़ियां नहीं दिखेंगी और देखने में लगेगा कि यह मिट्टी की दीवार है। और वर्ल्ड विलेज का नया सा घर बनने वाला है जो कि कंस्ट्रक्शन का काम चालू है। ये देखिए, हमारा प्यारा सा घर बनने वाला है। मिट्टी के लेप का काम चालू है। बड़े प्यार से हम मिट्टी को सहला सहला करके लगा रहे हैं जिससे कि हमारा प्यारा सा घर बन सके। अब हम ये देखिए, कितना प्यारी सी दीवार बन करके तैयार हो गई। अब इसके ऊपर रखने के लिए हम छत के लिए लकड़ियों को लेकर के आते हैं। ये देखो, मेरा बाबू डंप ट्रक पर लकड़ियों को लेकर के आ रहा है ताकि वर्ल्ड विलेज का नया सा प्यारा सा घर बन करके तैयार हो जाए। पैरोट, अब तुम जरा साइड में हट जाओ क्योंकि प्यारा सा घर बन रहा है वर्ल्ड विलेज का। यहाँ पर अब छत ढलने का काम होने वाला है। अब हम छत बनाने के लिए इसके ऊपर लकड़ियों को प्यार से रखते हैं। एक के बाद एक लकड़ियों को रखते चले जाएंगे। मेरा बाबू जो है लकड़ियों को प्यार से रखने की कोशिश कर रहा है। ये देखो, एक के बाद एक लकड़ियां रखते हम चले गए। अब हमारा प्यारा सा घर बनने वाला है। वर्ल्ड विलेज का नया सा प्यारा सा घर बनने में सबका सहयोग रहा
बाबू ने भी अपना काम किया, मिनी डम्फर ने भी अपना काम किया। बोलो, हाँ हो जाएगा। आज घर बन जाएगा। हाँ किसके लिए घर बन रहा है? उसके लिए। किसके लिए? हम्म, जानवरों के लिए, नहीं एनिमल के लिए। नहीं नहीं। चलो देखो कितना प्यारा सा हमारा घर बन करके तैयार हो गया। इसके लिए। कौन है? अरे यार, ये तो बहुत डरावनी है, मुझे इससे डर लगता है, मेरे सामने वही लाते हो। ये देखो कैसा दिख रहा है, प्यारा सा वर्ल्ड विलेज। अरे तब तक इसमें ला कर रख दी, चुड़ैल जैसी दिखती है यार, मुझे डर लगता है इसका चेहरा देख करके। तुम क्यों मुझे डराते हो? चलो अब इसके ऊपर हम मिट्टियों को रखते हैं। ये देखिए, बाबू जो है अपनी मम्मी के साथ में मिट्टी गूंथने का काम कर रहा है, ताकि छत पर प्यारी सी मिट्टी लगाई जा सके। है ना बाबू? हाँ आज हमारा घर बन जाएगा ना? हाँ तो हम लोग पूजा भी करेंगे अपने घर का ना? हाँ। तो हम लोग उसके लिए क्या क्या लाएंगे मार्केट से? सब्जी। सब्जी लाएंगे, फल लाएंगे? फल। हाँ फल लाएंगे ना। हाँ फल लाकर उसको क्या करेंगे हम लोग? पूजा करेंगे। और अपने ट्रैक्टर से क्या लाएंगे? फूल लाएंगे, है ना? मार्केट हम लोग ट्रैक्टर से ही चलेंगे। चलो ठीक है, ट्रैक्टर से ही चलना रहा है बाबू। हाँ ये सब तुम्हें कौन सिखाया? मेरी दादी ने। तुम्हारी दादी ने? अच्छा अच्छा, चलो ठीक है, अच्छा कर लो। देखते हैं कि तुम कब बना करके तैयार करते हो वर्ल्ड विलेज का प्यारा सा घर। अब काम तेजी से चल रहा है, क्योंकि काम को दो दो लोग अंजाम दे रहे हैं। एक तो मेरा बाबू जो है, सक्षम इसका नाम है ना। हाँ हाँ सक्षम, और साथ में उसकी मम्मी भी लपट गई है। मेरा कंस्ट्रक्शन का काम बड़ा जल्दी से खत्म होने वाला है। वर्ल्ड विलेज में एक नया घर बन करके तैयार हो गया, जो कि काफी सुंदर सा, प्यारा सा। बाबू, तुम अपने हाथ पे लगा रहे हो कि घर बना रहे हो? अरे मम्मी लगा रही है। मम्मी लगा रही है? मुझे तो लग रहा है कि तुम खुद ही लगा रहे हो। अब तो ये काम फिनिश होने वाला है, हमारा प्यारा सा घर बन करके तैयार भी होने वाला है ना बच्चों? देखो कितना प्यारा सा घर बन रहा है, मिट्टी का प्यारा सा, कितना बढ़िया लुक इसका है। उसमें घर बसाने लुटेरे आ गए, तब तक चुड़ैल भी आके बैठ ही गई। क्या बोलूं उसको, बाबू ने चुड़ैल को लेके आया। किधर से लेके आए बाबू? हैं? इसको निकालो घर में से, मुझे डर लगता है। मैं बोला इसका घर है। उसका घर है? अभी तो घर बनकर तैयार भी नहीं हुआ, तब तक बोल रहे हो कि इसका घर है, उसका घर है। रेडी हो गया घर? मुझे आइडिया नहीं है। रेडी हो गया है क्या? बोलो। हाँ हाँ, फिनिशिंग थोड़ा सा कर तो हो ही गया है, फिनिशिंग कर दो, थोड़ा सा उसे चिकना दो। हाँ उसी प्रकार से, वेरी गुड, कर तो ले रहे हो, तुम्हें सब कुछ आता है ना? इधर जरा साइड में चिकनाई कर दो, साइड में जो निकला हुआ है, हाँ इसको, हाँ उसी प्रकार से। चलो हमारा प्यारा सा घर बन करके तैयार हो गया है। ये देखिए, बाबू की मम्मी जो है इसके लुक को और सुंदर बनाने का प्रयास कर रही है, ताकि यह घर दिखने में बहुत अच्छा लगे, प्यारा लगे। है ना बच्चों? कितने बढ़िया तरीके से वर्ल्ड विलेज का कंस्ट्रक्शन का काम हो गया है। इसके अंदर बाबू ने इसको बैठाया था, इसे देखते ही मुझे तो काफी डरावनी सी महसूस होता है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, बाबू ने पसंद किया तो इसको हम रख ही देते हैं, ठीक है। और हम लोग इस खिलौनों को बाद में इसके अंदर रखेंगे, ठीक है। बाय बाय बच्चों, हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए।